एक दिन बिल्ला ने बर्फ में घूम रहे चीते पर हमला कर दिया और उसको पकड़ने लगा, लेकिन चीते ने हाथापाई करके बिल्ले को किडनैप कर लिया। बिल्ले ने बकरे को फ़ोन किया, भाई बचा लो आके, लेकिन चीते ने तीर मार के बकरे को भी किडनैप कर लिया। फिर खरगोश भाई को फ़ोन किया। खरगोश भाई बैल के साथ आ रहे थे। चीते ने भगवान से प्रार्थना की और भगवान ने खरगोश की गाड़ी से बैल को गायब कर दिया। चीते ने खरगोश को भी किडनैप कर लिया। तीनों को बांधकर बर्फ के तलवार से खूब बजाया।